फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आपको मैं अपनी कैट दिखाती हूँ। ये देखें, गाइस से शूटिंग कर रही है। तो फ्रेंड, ये है इसका हाउस। गाइस फ्रेंड्स, हम जिसको उठाया था, इसके पीछे बहुत सारे डॉग्स पड़े हुए थे। तो क्या कहते हैं, अब देखते हैं इसकी मालिक आते हैं। अगर नहीं आए तो फिर हम लोग किसी को दे देंगे। तो देखते हैं, परसों कल तक आ जाए शायद। अगर ना आए तो फिर हम दे देंगे इस तरह। गाइस ये ले फ्रेंड्स, मेरी शर्ट कंप्लीट करने लगी शर्ट को। जितनी पाली हो सबसे ज़्यादा तो मैं कैटों से बात करती हूँ। इतनी प्यारी है ये। जब भी इतनी फ्रेंडली है, जब भी इसको प्यार करते हैं ना, सो जाती है आराम से। मैं इसको प्यार करूँगी, देखना सो जाएगी। देखिए आइस क्रॉस कर रही है इसमें। जब इसको प्यार करने छोड़ते ना, आइस ओपन कर देती है। नहीं देखो, अपनी आइस खोल देती है, कभी आइस क्रॉस करके सो रही है। तो फ्रेंड, ये है 4 मंथ्स की, और ये खाती है कैट फूड, और ये साथ साथ चिकन भी खाती है। अभी थोड़ी देर पहले सोई थी और अब दोबारा से सो गई है। इसका स्लीपिंग टाइम हो रहा है। तो मैं कुछ नहीं मांगू दुनिया से, और तुम हो ही नहीं। तो मैं जीना नहीं चाहूँ दुनिया में, और नजरों में मेरे एक जहाँ है जहाँ तू और मैं अब साथ हैं, और वहाँ